जय जगन्नाथ जय शंभु सांग मैंने आशा करुँच भले थे मत हल्का फुल्का टिके मन पकाउे आपण मैंने तो जानते मोर नयागढ़ ट्रिप चलती आज जाऊँ नयागढ़ एनएसी पड़ची गोटे काटिदेकि ब्रह्मपुर भितर पशि काटू पाखापाखि आसला टिके उजुलिया होगा आसका आसला पूरा उजुलिया होगा तो मुझे अंधारे लाइट बंद करदेली बंद कर सारापर से आगे आसली बाबनपुर रही गरमा गरम चा बजे सारापर से बाहर वर्षा हल्का फुल्का टिके होता थंडाया पाग था बाहरी आसला बालीपत्र पास कर टांकी में रही जाती विक्रम पलि आसा कान्हू भाई सहित देखा सहित देखा कथबार्ता सारा टांकी गाधवाद सुविधा थी मुझे आसली गाधेवाई बोलिकी गाधवाद आसला बेलू कान्हू भाई गाड़ी धूप दौरान बस बाहरी हे 7:15 टाइम कान्हू भाई पलैले टाटा बाय बाय करदेली मुझे गाधवाद आसली भगवान मुंडे मारी धूप देली धूप दे सारापर सान भाई विक्रम मुझे धरली पीवा पानी भरवाई बोली से पीवा पानी आने हेल्प कला टाटा बाय बाय कर बाहर आगे कहीं मत जल्दी जीवार अच्छी नयागढ़ से बाहर हल्का फुल्का पवन खाई मस्त मस्त सुंदर सुंदर व्यू देखी आसी पहुँच जाइली बुगुड़े जो आसी पहुँचली देखा मोर सागर भाई सांगे सागर भाई होती मो गुरु जोटा कि छतरपुर मार्केट में मत चिन्ह परिचय कर गाड़ी लाइन शिखई 5 लोक सहित चिन्ह परिचय कर सागर भाई सहित बहुत दिन पर देखा देखी बहुत खुशी लगे सहित कथबार्ता टाटा बाय बाय कर मुझे बाहरली मो मेन गुरु भाई जी सी डेथ हो दुनिया ना ना निश्चय देखी था से किसी दूर आसला करसिंग पड़ा से घिरकिच घाई कर राइड काटिदेली एंट्री करदेली भाई नयागढ़ भितर बा ओडगा एंट्री कला रघुनाथ जी को मुंडिया मारदेली कहीं जो जगह जीवु से जगार भगवान को आम फास्ट मुंडिया मार्चु पचे जाइज कथा रघुनाथ जी को मुंडिया मार सारा रणकूल लड़ू बाबा को दर्शन करदेकी मस्त गोटे भ्यू देखी बाहरी आपने कमेंट बॉक्स में कहते भ्यूटा आपने देखीन ना नहीं निश्चय देखिए रोड एनी मोमेंट जावासा करते से आसला किसी दूर एंट्री करी नयागढ़ भर एंट्री करके मत जबार अच्छी फतेगढ़ रोड में मार्केट पाख मत जबार अच्छी से मुझे पलि आसली मार्केट को मार्केट आसी गाड़ी पार्लर से खोली पूरा लगेदेली अनलोडिंग पॉइंट में लगे सारापर मुझे बाहरली भाई खाया खोजापी इंदिला आसी पहुँच जाइली श्री गणेश ढाबे सादा मिल छोटे मगेदेली भाई मगेदेकी देदनादन पेट पूरा राइड करदे शांति करदे पलि आसली चल चल पुणी गाड़ी पाखु आसला गाड़ी खाली चलती गोटे फॉलोअर्स भाई आसते देखा करने से गाड़ी देखी आसले तो भाई को अशेष अशेष धन्यवाद गाड़ी खाली सारापर पत्र खाली है से मत सब भड़ा भड़ा क्लीयर करदे से मुझे बाहरली पुणी आगू जावाई मार्केट भर गाड़ी बाहर कलापर आउ दुईटा भाई सहित देखा जोटा मो वीडियो को बहुत पसंद कर सहित कथा गाड़ी साइड कली चाह पीवा आउ जन भाई सहित देखा स्कूल गाड़ी चलाते भाई तापर आम समस्त मिसी गरमा गरम चाह पार्टी छुट्टिया कलु चाह पार्टी कर सारापर भाई सहित फोटो फोटो उठे सारापर लेट न करी भाई को टाटा बाय बाय करी से बाहरली खोर्धा जबार अच्छी मत से लेट न करी से बाहरली भाई को बाय बाय करदेली आती भल पाइबा दौर सब भाई मानू धन्यवाद से हल्के फुल्के किसी हड़बड़ी नहीं आराम गहलिया रास्ता सब पास करदे आसली मत जबार अच्छी खोर्धा खोर्धा गले जना पड़े मो गाड़ी कौन लोड हम कौन नहीं आउ भाई नयागढ़ ये भल पाइबा मिलती भाई मानू आउ थे अशेष अशेष धन्यवाद से किसी दूर आसला देखिली बाईपास रास्ता चालू होगा तो नेक्स्ट टाइम हेल्ले बाईपास रे जा पड़ो खोर्धा गले जना पड़े कौन लोड हम कौन नहीं मिसवा गोटे नेक्स्ट वीडियो जय जगन्नाथ जय शंभु।